क्या आपको पता है कि वर्ल्ड का सबसे बेस्ट जलेबी फाफड़ा कहाँ मिलता है? जी हाँ, अहमदाबाद। आज इनका बिंदास ब्लॉगर निकल चुका है अहमदाबाद। सबसे पहले हम रेलवे स्टेशन पे आते हैं, वहाँ पे हमारा टिकट कटवा के जादुई सीढ़ी की राइड लेते हुए हम पहुँचते हैं प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे, जहाँ पे हमारी शताब्दी एक्सप्रेस खड़ी होती है। लेकिन मेरे ये कुछ की पता नहीं चलती कि ये कोच इसमें क्यों लगा हुआ है। फिर इसको इग्नोर मार के हम खाते ठंडा ठंडा कौन। बाद में शताब्दी में फ्री का बैठने के बाद मैं शताब्दी की टेस्टिंग करता हूँ, मतलब सीट कैसी है, उसका इंटीरियर कैसा है, अपर स्पेस कैसी है, उसका वॉशरूम कैसा है। सबको अच्छी रेटिंग दे के हम आ जाते हैं शॉपिंग करने के लिए, जहाँ पे मुझे लेना था बैगी जीन्स, और काफ़ी अच्छे से मिल भी जाता है। और थोड़ी सी जेब हल्की करने के बाद हम आ जाते हैं होटल में, स्वाद की आड़ में स्वास्थ्य की आभार में। एंड फाइनली फूड कोर्ट में आते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।